आजकल एआई हमारी जिंदगी का हिस्सा बन चुका है। सुबह अलार्म से लेकर रात को लाइट बंद करने तक हर काम में एआई हमारी मदद करता है। स्कूलों में पढ़ाई, अस्पतालों में इलाज और दफ्तरों में काम, हर जगह एआई का कमाल दिख रहा है। एआई सिर्फ मशीन नहीं, बल्कि एक सोचने समझने वाली तकनीक बनती जा रही है। लेकिन हमें इसका इस्तेमाल सोच समझकर करना चाहिए, ताकि ये इंसानियत की भलाई में काम आए। सही दिशा में इस्तेमाल किया गया एआई भविष्य को बेहतर बना सकता है। एआई है सहारा, न कि हमारा सारा।